लगातार खबरों के लिए बेल आइकन दबाइए। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए न्यूज़ 29 इंडिया को सब्सक्राइब करें। नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 29 इंडिया। मैं सान्या जैन आपके साथ। इंदौर के प्राणी संग्रहालय में मेघा और बिजली नाम की दो शेरनियों ने बच्चे दिए। मेघा नाम की शेरनी ने 3 और बिजली नाम की शेरनी ने 2 शावकों को जन्म दिया। सभी शावक स्वस्थ हैं और अपनी मां की केयर में हैं। फिलहाल सभी को एकांत में रखा गया है, उसे किसी को मिलने नहीं दिया जा रहा। जो प्रभारी डॉक्टर उत्तम यादव ने न्यूज़ 29 को बताया कि 5 शावकों के आने से अभी की स्थिति में हमारे पास 15 लायन हो गए हैं। उन्होंने कहा कि कुछ समय पहले प्रोग्राम एक्सचेंज में 3 लायन एक्सचेंज भी कर दिए थे। बहुत ही जल्द शावकों को दर्शकों के लिए बाहर निकाला जाएगा। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज़ 29 इंडिया। सर, प्राणी संग्रहालय में शेरनी ने जो बच्चे दिए हैं, सर कितने बच्चे हैं और सर कैसे हैं? जच्चा बच्चा मतलब शेरनी और बच्चे कैसे हैं? ये हमारे 2 लायनेस थी, दोनों प्रेग्नेंट थी और एक ने 2-3 दिन पहले बर्थ हुआ और एक कल ही बर्थ हुआ है। इससे जो फर्स्ट बर्थ हुआ था, जो मेघा नाम की लायनेस है, उसने अपने बच्चों को जन्म 3 बच्चों को, और 2 बिजली नाम की जो लायनेस है उसने बच्चे, जिससे टोटल 5 कब का जन्म हुआ है। और जो नंबर्स है वो 5 की से बढ़कर अब हमारा जो कलेक्शन हो गया उसमें करीब 15 के आसपास लायन हो गए। तो अभी फिलहाल हम लोगों ने 3 लायन एक्सचेंज प्रोग्राम में दिए हैं और उसकी वापस फुलफिल पूर्ति इस नए बर्थ से होगी। सर अभी कैसे हैं सर, उनका स्वास्थ्य कैसा अभी? बिल्कुल अच्छे हैं। मदर उनकी पूरी तरह से केयर कर रही है और हेल्दी है, स्वस्थ हैं। फिलहाल अभी मदर की केयर में ही है वो, और हम लोग भी ज़्यादा वहाँ पर हमारा मूवमेंट हम लोगों ने भी कम कर दिया है और ऑलमोस्ट नील के बराबर है। और कोई जा नहीं रहा वहाँ पर, ताकि एकांत में अपने बच्चों की मदर केयर कर सके। और फिलहाल जो हम लोगों ने जो नोटिस किया उसमें मदर और बच्चे उसके कब दोनों स्वस्थ हैं। अपना नाम बता दीजिएगा। उत्तम यादव, इंचार्ज इंदौर से। लगातार खबरों के लिए बने रहिए न्यूज़ 29 इंडिया के साथ। एक देश, सारे प्रदेश।